आज बनाते हैं कच्चे आलूओं से चटपटा स्नैक्स। उसके लिए हमने यहाँ पर कच्चे आलू लिए हैं। इनको लंबे लंबे पीसेस में हम काट लेते हैं और 2 से 3 बार के पानी में धो लेंगे। अब हम पानी को बॉईल करने के लिए रख देते हैं। उसमें उबाल आने पर नमक डाल देंगे और इनको 2 से 3 मिनट के लिए कुक होने देंगे। आलू हमारे हल्के से सॉफ्ट हो जाएं तो इनका पानी निकाल देंगे। इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे, सारे आलू कोट हो जाएं। अब एक बाउल में हम 1 चम्मच चावल का आटा लेंगे। इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची, चाट मसाला, नमक, काली मिर्च डाल देंगे और पानी डाल करके इसका पतला सा घोल तैयार करेंगे। अब आलू को इसमें डिप करेंगे और गरम तेल में इसको गोल्डन ब्राउन सेकेंगे। तैयार है हमारा आलू का चटपटा सा स्नैक्स बन करके। रेसिपी अच्छी लगी है लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए।